गाइस अमित भाई हमेशा क्रेजी एक्सपेरिमेंट के लिए जाने जाते हैं और क्रेजी एक्सपेरिमेंट करने के लिए हमेशा फैमिली मेंबर के रूप में कुछ ना कुछ क्रेजी ऐड करते रहते हैं और इस बार में ले आए रोड रोलर जो कि काफी क्रेजी है। तो चलिए जानते हैं कि आखिर रोड रोलर किस तरह स्टार्ट होता है। यहाँ पर है गाइस इसकी चाबी। भाई ये सेट हो चुका है रस्सा, अब इसको खींचने से स्टार्ट होगा। 3, 2, 1 स्टार्ट।